What I ate in my train journey to Kolkata. सो स्टार्टिंग मैंने थोड़ा मीठा खा के किया एंड वहाँ पे ये वाले चिप्स बहुत फेमस थे तो मैंने भी ले लिया एंड ट्राइड दाम। देखते देखते लंच का भी टाइम हो गया था एंड बंगालीज के बिना राइस के पेट नहीं भरता। एंड छोले वाले भैया आए थे जिससे मैंने छोले लिए एंड वो ठीक ठाक थे। कोई भी जर्नी चाय के बिना नहीं हो सकती। फिर मैंने पर खाया, फिर मैं सो गई बिकॉज सोने का टाइम हो गया था। एंड दैट्स माई ट्रेन फूड जर्नी टू कोलकाता। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।